हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग। और आज मैं अनबॉक्सिंग कर रही हूँ मीशो से मंगाया हुआ है जोयल गैलेक्सी के ब्रेसलेट। तो चलिए देखते हैं ये ब्रेसलेट कैसे है। बहुत दिन से मैं इसको शो देख तो रही थी बट मैंने कभी ऑर्डर नहीं किया, तो आज मैंने ऑर्डर कर दिया इसको। और चलिए इसको अनबॉक्सिंग कर लिया मैंने। और अभी इसमें पहले तो मुझे मिल गया एक थैंक यू कार्ड। तो इसके बाद मुझे आती है मेरे ब्रेसलेट देखने की बारी। तो चलिए, मुझे तो ये ब्रेसलेट फिर भी ठीक ठाक लगा, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। तो आप लोग बताइएगा कैसे हुआ है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बाय बाय, लव यू गाइस।